अजमेर में आज क्या कुछ हुआ आप देखिए हमारे साथ। जवाहरलाल नेहरू जेएलएन अस्पताल में एक 4 वर्षीय बच्चे की जान बचाने में डॉक्टरों की टीम ने सफलता प्राप्त की है। बच्चा पिछले 6 महीनों से लगातार खांसी और दौड़ने भागने पर सांस लेने में तकलीफ से परेशान था। कई जगह उपचार करवाने के बावजूद बच्चे को आराम नहीं मिल पा रहा था। आखिरकार परिजनों ने बच्चे को जेएलएन अस्पताल अजमेर में भर्ती कराया। वहां बाल रोग विभाग के आचार्य डॉक्टर लक्ष्मण पोसवाल एवं ईएनटी विभाग के आचार्य डॉक्टर योगेश आसरी के मार्गदर्शन में बच्चे की जांच की गई एवं छाती का सीटी स्कैन कराया गया, जिसमें ये चौंकाने वाला तथ्य सामने आया कि बच्चे के मुख्य श्वासनली में कोई वस्तु सुपारी फंसी हुई है। इसके बाद ईएनटी विभाग के आचार्य एवं विभागाध्यक्ष डॉक्टर योगेश आसरी ने बच्चे की रिजिड ब्रोंकोस्कोपी की। जांच के दौरान डॉक्टरों ने पाया कि श्वासनली में सुपारी फंसी हुई थी, जिसके चारों ओर ग्रेनुलेशन, सूजन और ऊतक वृद्धि बन चुकी थी। ये केस अत्यंत चुनौतीपूर्ण था क्योंकि सुपारी फंसे हुए स्थान पर ऊतक की वृद्धि के कारण निकालना कठिन था। लेकिन डॉक्टर योगेश आसरी एवं डॉक्टर राजकुमार भाटी ने विशेषज्ञता और सटीक तकनीक से ऑपरेशन को सफलतापूर्वक अंजाम दिया। सुपारी को सुरक्षित रूप से निकालने के बाद बच्चे की खांसी और सांस की तकलीफ पूरी तरह समाप्त हो गई। डॉक्टर योगेश आसरी ने बताया, अक्सर छोटे बच्चे खेलते समय छोटी वस्तुएं मुंह में डाल लेते हैं जो गलती से उनकी श्वासनली में फंस सकती हैं। यदि लंबे समय तक लगातार खांसी या सांस लेने में तकलीफ बनी रहे तो तुरंत किसी ईएनटी विशेषज्ञ डॉक्टर से जांच कराना आवश्यक है। अस्पताल प्रशासन प्रिंसिपल डॉक्टर अनिल सामरिया एवं अधीक्षक डॉक्टर अरविंद खरे एवं अति प्रधानाचार्य डॉक्टर सुनील माथुर ने इस सफल सर्जरी के लिए पूरी टीम को बधाई दी और कहा कि जेएलएन अस्पताल हमेशा जनता की सेवा के लिए तत्पर है। उप अधीक्षक डॉक्टर अमित यादव ने बताया कि मरीज का ऑपरेशन मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना में निःशुल्क किया गया। ऑपरेशन करने वाली टीम में डॉक्टर योगेश आसरी, डॉक्टर राजकुमार भाटी, डॉक्टर नेमीचंद यादव, डॉक्टर ब्रजेश मीना एवं एनेस्थीसिया टीम में डॉक्टर पूजा माथुर, डॉक्टर कुशांक शामिल रहे। राजस्थान महिला कल्याण मंडल चाचियावास द्वारा संचालित सागर कॉलेज में डी.एड व बी.एड विशेष शिक्षा में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के लिए भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया के सहयोग से वित्तीय साक्षरता सप्ताह विषय पर 1 दिवसीय सेमिनार का आयोजन किया गया। सेमिनार का विषय स्मार्ट निवेशक जागरूकता कार्यक्रम रहा, जो कि भारत में सिक्योरिटीज मार्केट के प्रमुख नियामक के रूप में कार्य करता है, जो निवेशक के विश्वास को बढ़ावा देने, बाजार की अखंडता बनाए रखने और पूंजी बाजारों के व्यवस्थित विकास और विकास को बढ़ावा देने में कार्य करता है। सेमिनार का शुभारंभ अनुराग सक्सेना, नानूलाल प्रजापति, पद्मा चौहान एवं मुख्य अतिथि दिव्या सोमानी, चेयरपर्सन लघु उद्योग भारती अजमेर द्वारा दीप प्रज्वलन करके किया गया। अनुराग सक्सेना द्वारा संबंधित विषय पर संक्षिप्त जानकारी दी गई। मुख्य अतिथि दिव्या सोमानी का स्वागत अनुराग सक्सेना द्वारा बुके देकर किया गया। श्री नानूलाल प्रजापति ने सेमिनार के उद्देश्य पर प्रकाश डालते हुए विद्यार्थियों को सेमिनार में सक्रिय भागीदारी लेने के लिए प्रोत्साहित किया। सेमिनार की मुख्य वक्ता दिव्या सोमानी द्वारा साइबर फ्रॉड, सारथी एक्ट, म्यूचुअल फंड प्रोफेशनल्स, SIP, FDRD, बैंक में करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट के बारे में जानकार खान, सोनू राजपूत आदि का सहयोग रहा। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने संरक्षण अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग प्रतियोगी परीक्षा 2024 के प्रश्नपत्रों की मॉडल उत्तर कुंजियां आयोग की वेबसाइट पर जारी कर दी हैं। आयोग के मुख्य परीक्षा नियंत्रक आशुतोष गुप्ता ने बताया कि यह परीक्षा 13 सितंबर को आयोजित की गई थी। अभ्यर्थी निर्धारित शुल्क के साथ 11 से 13 अक्टूबर तक अपनी आपत्ति ऑनलाइन दर्ज करवा सकते हैं। आपत्तियां आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध मॉडल प्रश्न पत्र के क्रमानुसार ही दर्ज करानी है। आयोग ने प्रत्येक प्रश्न के लिए आपत्ति शुल्क 100 रुपये निर्धारित किया है। अभ्यर्थी एसएसओ पोर्टल पर लॉगिन कर रिक्रूटमेंट पोर्टल का चयन कर ले। इस परीक्षा के लिए उपलब्ध लिंक क्वेश्चन ऑब्जेक्शन पर क्लिक कर प्रश्नों पर आपत्तियां दर्ज करा सकते हैं। कुल आपत्ति शुल्क का भुगतान ही मित्र कियोस्क से किया जा सकता है। अभ्यर्थी स्वयं भी रिक्रूटमेंट पोर्टल पर उपलब्ध पेमेंट गेटवे पर भुगतान कर आपत्तियां दर्ज करा सकते हैं।
राजस्थान विश्वविद्यालय में पीडीएफ और एसआरएफ कर रहे शोधार्थियों ने कुलपति के हालिया निर्णय के विरोध में बुधवार को विश्वविद्यालय परिसर में रैली निकालकर जोरदार प्रदर्शन किया। शोधार्थियों ने कुलपति सचिवालय के बाहर नारेबाजी करते हुए निर्णय को तुरंत वापस लेने की मांग की। प्रदर्शन का नेतृत्व शोधार्थी सज्जन कुमार सैनी ने किया। उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालय प्रशासन द्वारा पीडीएफ और एसआरएफ शोधार्थियों को स्नातक स्तर की कक्षाओं में पढ़ाने का निर्देश दिया गया है, जो यूजीसी के नियमों के विरुद्ध है। सैनी ने कहा कि शोध का कार्य एक पूर्णकालिक शैक्षणिक प्रक्रिया है और इस दौरान शिक्षण कार्य के लिए बाध्य करना अनुचित है। मालवीय राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान एमएनआईटी जयपुर का 19वां दीक्षांत समारोह शनिवार 11 अक्टूबर को ओपन एयर थिएटर में आयोजित होगा। मुख्य अतिथि के रूप में केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और विशिष्ट अतिथि के रूप में राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा उपस्थित रहेंगे। निदेशक प्रो नारायण प्रसाद पाटिल ने संस्थान की उपलब्धियां प्रस्तुत करेंगे। इस वर्ष कुल 1385 उपाधियां प्रदान की जाएंगी, जिनमें 769 बी टेक 59 बी आक 228 एम टेक 16 एम प्लान 105 एम एससी 55 एम बी ए और 153 पीएचडी शामिल हैं। 20 छात्रों को स्वर्ण पदक दिए जाएंगे, जिनमें निदेशक स्वर्ण पदक श्री विदित अवस्थी को मिलेगा। 27% छात्राएं उपाधि प्राप्त करेगी, वहीं 30 से अधिक दिव्यांग विद्यार्थी भी स्नातक बनेंगे। पहली बार 77 अंतर्राष्ट्रीय विद्यार्थी कार्यक्रम का हिस्सा बने हैं, जो संस्थान की वैश्विक पहचान को दर्शाता है। इस रात की सुबह नहीं होती जब तक हाथ में उसकी गर्माहट नहीं होती। चाय का प्याला, अखबार साथ पुराना है, मिट्टी से जोड़ता है। खबरों की खुशबू से सारा घर महकता है। हर रंग में ढला कहानियों से किस्सों तक ले जाता है बेरोक टोक। देश के हर हिस्से तक ये हकीकत का आईना है, ख्वाबों को सच करके दिखाता है। दैनिक नवज्योति, आपके लिए, आपके साथ। ये थे आज के मुख्य समाचार। विस्तार से जानने के लिए पढ़ते रहिए दैनिक नवज्योति। दैनिक नवज्योति के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकॉन दबाएं।